कल के पूर्व चरित्र में हम सब लोग भगवान की सुंदर लीलाओं को श्रवण करते हुए श्री मां कुंती जी ने भगवान से प्रार्थना किया और उनसे मांगा, केशव अगर आपको देना हो तो बस एक संपत्ति हमारे जीवन में विपत्ति रूपी संपत्ति आप प्रदान करें। कल हम सब लोग इस प्रसंग तक की लीलाओं को श्रवण किए थे। आज हम सब लोग आगे के प्रसंग में प्रवेश करने से पूर्व 2 बार भगवान नाम संकीर्तन, फिर जैसे ठाकुर जी की कृपा उस प्रकार से कथा प्रसंगों में प्रवेश करने का प्रयास। 2 बार प्रभु के नामों का स्मरण, फिर जैसे ठाकुर जी की कृपा। मेरे घर आना सवरिया हो, तुझे जाने दूंगी। मेरे घर आना सवरिया हो, तुझे जाने दूंगी। मेरे आना सवरिया हो, तुझे जाने दूंगी। मेरे घर आना सवरिया हो, तुझे
से मांगा। कन्हैया ने कहा बुआ, आज आपने इस भरी सभा में मुझे भगवान कहा है, तो भगवान का मतलब है कुछ न कुछ देने का। बोलो क्या चाहती हो? कन्हैया ने कहा बुआ, केशव, जो मैं मांगूंगी आप दे दोगे क्या? अवश्य दूंगा। बोलो तो सही। कुंती बुआ ने कहा लाला, बस जीवन में वस्तु की आवश्यकता है। हमारे जीवन में दुख पर दुख, विपत्ति पर विपत्ति आती रही और मुझे दुनिया में कोई दौलत की जरूरत नहीं। कन्हैया ने कहा बुआ तो बाबरी हो गई, पागल हो गई। अरे भला, जिसके सामने साक्षात नारायण खड़ा है और मांगने की बारी आ गई और वो दुख मांगे, ये भी कोई वस्तु होती है क्या? दुख कोई बात होती है क्या? कुंती बुआ ने कहा लाला, हमें उस सुख की जरूरत है। अगर शायद जीवन में थे ये दुख रूपी संपत्ति न देता, आज जो मेरे सामने खड़ा है, कदम से कदम मिला करके मेरे पास, ये मात्र उस दुखी का एक और बाकी कुछ भी नहीं। कन्हैया, बस इतना ही उससे मांगना है। बुआ, आज तूने इस भरी सभा में मुझको भगवान और विपत्ति की बात कहा। केशव, अगर शायद ये विपत्ति न होती तो आज तो मेरे सामने भी न खड़ा होता। इसलिए मुझे दौलत नहीं चाहिए, मुझे चाहिए तो क्या, उस विपत्ति रूपी संपत्ति को तो मुझे प्रदान कर दे गोविंद। जीवन की सबसे बड़ी विपत्ति क्या है? जीवन की सबसे बड़ी विपत्ति वो है जिस दिन मैं भगवान का दर्शन न करूं, जिस दिन मैं भगवान की कथा को न सुनूं, जिस दिन मैं मंदिर न जाऊं, जिस दिन मैं गंगा स्नान न करूं, यही तो जीवन की सबसे बड़ी विपत्ति है। दुनिया की दौलत मिल जाए वो कोई दौलत नहीं है, और शायद मेरा गोविंद मिल जाए, भला इससे कोई। आज यही बात कुंती ने कहा केशव, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस चाहिए तो क्या। हनुमान जी ने भी यही बात कहा। कुंती बुआ ने कहा लाला, सुखी के माथे सिल परे, जो हरि हृदय से जाए, बलिहारी बात दुख की, जो पल पल नाम रटाए। केशव, उस सुख में सिर टूट जाए, बलिहारी बात दुख की, मैं उस दुख के बलिहारी जाऊं, मैं उस दुख का गुणगान गाऊं क्या, जो पल पल नाम रटाए, जो एक एक पल गोविंद, गोपाल, श्री राधे, श्री माधव, जो एक एक पल मेरे गोविंद का नाम मेरे जिह्वा में, मेरे कंठ में, मेरे मन में, मेरे वाणी में बना रहे, यही जीवन की सबसे बड़ी दौलत है, यही जीवन की सबसे बड़ी संपदा है। और दुनिया की कोई दौलत नहीं है, जीवन की सबसे बड़ी संपदा है। हनुमान जी ने इसी श्लोक को तुलसी बाबा ने लिखा अपने क्या कि
सबसे बड़ी जीवन की विपत्ति जिस दिन भगवान का भजन न हो, जिस दिन भगवान का पूजन न हो। हनुमान जी ने यही कहा और इधर भीष्म पितामह जी बाणों की सरसैया में बड़े बड़े गोविंद का ध्यान कर रहे हैं। सदैव देवो भगवान प्रतीक्षताम् तदेव रम्यावदिनं नौम्यहम् प्रसन्नहासा रुडिलोचनोल्लस मुखाम्बुजोध्यानपथश्चतुर्भुजो। भीष्म पितामह जी बाणों की सरसैया पे बड़े बड़े गोविंद का ध्यान करते। सदैव देवो भगवान प्रतीक्षता, भगवान की प्रतीक्षा करते और गोविंद का स्मरण करते। बाणों की सरसैया पे बड़े बड़े और आज याद कर रहे हैं गोविंद, वो मेरा समय, वो मेरा दिन कब आएगा जब मैं आपका दर्शन करूं और आप मेरे सभी दिन, आप मेरे करीब में हैं। ये प्रार्थना भीष्म पितामह जी इधर पांडवों को उपदेश करके आज द्वारकाधीश श्री कृष्ण लेकर के भीष्म पितामह के पास आए। धर्मराज युधिष्ठिर को ये बात तो पता है, जो बात कल ही आप धर्मराज युधिष्ठिर को समझा दो। धर्मराज के मन में वो बात समझ में आती नहीं, क्यों? भगवान भीष्म पितामह बाणों की सरसैया पे पड़े गोविंद को आदर्शन धर्मराज युधिष्ठिर पांडवों को लेकर के चले और जैसे पांडवों को लेकर चले आज प्रार्थना किया। धर्मराज युधिष्ठिर को ले जाकर के भीष्म पितामह के पास पहुंचाया। पितामह ये राजा बनने जा रहे हैं और राजा का उत्तरदायित्व क्या होता है, राजा का कर्तव्य क्या होता है। भीष्म पितामह ने धर्मराज से कहा, धर्मराज दान धर्मा राज्य धर्मा मोक्ष धर्मा विभाग स्त्री धर्मा भगवत धर्मा समास धर्मराज तुम राजा बनने जा रहे हो ना, राजा का उत्तरदायित्व क्या होता है। ये बात भीष्म पितामह द्वारकाधीश श्री कृष्ण के सामने धर्मराज युधिष्ठिर को समझा रहे हैं। धर्मराज राजा का कर्तव्य क्या है, राजा का उत्तरदायित्व क्या है। राजा को हमेशा यानी घर के मालिक, घर के बड़े का उत्तराधिकारत्व, उसका उत्तरदायित्व क्या है, किसको समझे। जो घर का बड़ा हो उसका कर्तव्य क्या होना चाहिए। धर्मराज तुम घर के बड़े हो, तुम अपने राज्य के राजा होने जा रहे हो। घर के बड़े मालिक का, बेटे का उत्तरदायित्व क्या, इस प्रसंग से दान धर्मा राज्य धर्मा मोक्ष धर्मा विभाग। जो घर का मालिक बने, जो घर का मालिक हो, उसे सर्वप्रथम क्या करना चाहिए, दान धर्मा, दान करने में निपुण हो। महाराज दान करने से फल क्या मिलता है, दान करने की बात आपने बताया, लेकिन उस दान से हमें मिलेगा क्या। कहा महाराज दान करने से मिलने की बात सुनो। जो व्यक्ति दान करता है राज्य धर्मा, घर में परिवार में क्या होगा, धर्म की वृद्धि होगी। महाराज फिर उस धर्म से क्या मिलेगा, कहा
धर्म से मोक्ष धर्मा विभाग सह। जब धर्म की वृद्धि होगी तो मोक्ष की प्राप्ति होगी, और जब धर्म की वृद्धि नहीं होगी, आप सोचोगे कि मोक्ष की प्राप्ति हो जाए ऐसे बिना कुछ किए। सबसे पहले घर के मालिक को, घर का जो बुजुर्ग, घर का जो मालिक है, उसको नित्य कुछ न कुछ धर्म का कार्य करना चाहिए। उससे जो हमारी आने वाली संतति है, उससे जो हमारी आने वाली पीढ़ी है, उससे क्या मिलेगा? वो हमारी धर्म के मार्ग पर संस्कारित होगी, धर्म के पथ पर चलने का उसका अभ्यास होगा। हमारे दादाजी मंदिर जाते थे, हमारे दादाजी चिड़ियों को दाना डालते थे, हमारे दादाजी गायों को घास खिलाते थे, हमारे दादाजी भंडारा करते थे, हमारे दादाजी चिड़ियों को, हमारे दादाजी चींटियों को आटा डालते थे। नाना प्रकार की बातें। अगर जीवन में ये बातें घर का हमारे बुजुर्ग दान की बात कहा, महाराज दान की बात क्यों कहा? और भी तो कुछ कहा जा सकता था। कहा जीवन में अगर साथ आपका कुछ गया है तो एक ही वस्तु साथ जाएगी। क्या साथ जाने वाला है? कहा महाराज आप अपने श्री मुख से भगवान नाम की जो माला जप लेंगे, नाम कीर्तन डालेंगे, और अपने हाथ से जो आप दान कर जाओगे, यही आपके साथ जाएगा, दूसरा कुछ जाने वाला नहीं। कहा महाराज अगर हम ये दान की बात को इसमें भी सुनो, धन की भी तीन गति को बताया। धर्मराज युधिष्ठिर को किसने बताया? भीष्म पितामह ने बताया। अरे धर्मराज सुनो, धन की तीन गति होती है। अगर तुम धन को धर्म के मार्ग पर नहीं लगाओगे तो पहले उसकी गति भोग, दान, फिर तीसरा विनाश। कहा महाराज भोग का मतलब हम अपने परिवार को सुंदर शिक्षा दें। भोग का मतलब ये नहीं हम उस धन को वेश्यालय में लगा दें, हम उस धन को किसी ऐसे मदिरालय में लगा दें, वेश्यालय में, मदिरालय में या कुमार्गों में। अगर उस धन को पाके हम, इसको भी बड़े ध्यान से सुनना मित्रों, भगवान अगर धन दिया है ना, ये अवसर एक बार मिलता है, दूसरी बार आप सोचो कि मिल जाए तो फिर हाथ से जब छूट गया तो मिलने वाला नहीं है। परमात्मा एक बार अवसर देता है कि तुम्हें ये धन को दिया, लेकिन इस धन को पाके आपने क्या किया? वेश्यालय में लगा दिया, मदिरालय में लगा दिया, दुनिया के कुमार्गों में लगा दिया, सत्ते में या जो भी आपके आधुनिकता, जो आपकी मन की बात, गलत देश के कार्यों में। और अगर उसी धन को पाके आपने अपने बच्चों को श्रेष्ठ सुंदर शिक्षा दिया, और शिक्षा देने के बाद आप क्या करो? अगर हो सके तो आप रोज, ये हमारा शास्त्र कहता है, हो सके तो अपने घर में रोज 2-4 ब्राह्मणों को भोजन करा दो। अरे महाराज रोज नहीं होता, फिर कौन इतनी व्यवस्था बनाए? इस कलिकाल में, इस वर्तमान युग में अगर जिस परिवार में अन्न प्राणाम, अगर अन्न दान किया जाता है, यानी किसी को भोजन कराया जाता है, उससे दुनिया में इस समय, इस कलयुग में उससे बढ़कर कोई दान नहीं है। आप सोना, चांदी, हीरा, जवाहरात, कोठी, बंगला, कार, सब कुछ दान करो। आपको एक प्रत्यक्ष उदाहरण बताता हूं, इस दान के प्रसंग की बात करता। बहुत बड़ा सम्राट था, राजा था, और वो नित्य सोना, चांदी, हीरा, जवाहरात बहुत कुछ दान किया, लेकिन उसने एक भूल किया। क्या? उसने अन्न दान न किया। सब कुछ दान किया, लेकिन अन्न दान न किया। कहा महाराज अब जब यहां से गया
ऊपर जाने के बाद भी भूख लगती है। आप ये मत समझना कि नहीं हमें यही बस भूख लगती है, वहां जाने के बाद भी व्यवस्थाएं भगवान निर्धारित कर दे। जब गया राजा था, सत्कर्म किया था, सुंदर जगह मिली, सारी व्यवस्थाएं, लेकिन जब भूख लगी तो ये हुआ कि महाराज भूख लगी है, कुछ खाने को मिले। उसके सामने सोना चांदी हीरा जवाहरात सब कुछ रख दिया गया, ले आओ। उसने कहा नहीं ये खाने की वस्तु है क्या? कहा अरे आपने तो यही किया है, बस यही मिलेगा। अब बड़ा व्याकुल हुआ, भूख से तड़पने लगा। वही सम्राट भगवान ने उसे मार्ग बताया, राजन इस काल से तुम्हें निवृत्ति कब होगी? स्वयं उस राजा को अपनी ही मांस खाना पड़ा, अपनी ही उसका, और फिर ऋषि के रूप में स्वयं परमात्मा अवतरित होकर के और उसके उस भोग को स्वयं अपने जीवन में दान किया हुआ धर्म हमारा। आप सोचते हो हम भजन करेंगे, दान करेंगे, पुण्य करेंगे, वो निरर्थक नहीं होता है। आपके अगर एक बार भगवान का नाम लिया है, वो एक बार लिखा है, 1000 लोगे 1000, लाख लोगे लाख, सारा हिसाब उस पे रहता। धर्मराज युधिष्ठिर को ये बात भीष्म पितामह ने क्या कहा? अरे राजन, दान करने में धन की 3 गति, भोग, दान, विनाश। अगर धन दिया तो पहले भोग करो, फिर जो बचे देवालय में लगा दो, मंदिर में लगा दो, औषधालय में लगा दो, किसी गरीब कन्या को पढ़ाने में, विवाह में, जैसा आपका मन करे पवित्र कार्य में लगाओ। अगर आप एक कन्या के विवाह में धन लगा दिया आपने, या उस कन्या के विवाह में आपने एक सुंदर से कोई अंग वस्त्र ही दे डाला, जिसको भूख लगी रहती है और उसे अगर भूख के समय भोजन मिल जाता है अथवा प्यास लगी हो पानी मिल जाए, तो ये नहीं पूछता ये पानी आप आरओ से लाए हो, हेड पाइप से लाए हो, कुएं से लाए हो, क्या पूछता है क्या? और अगर प्यास में लगी हो तो उसी जल को देख के 100 बार पूछेगा, कुएं से लाए, हेड पाइप से लाए, या कहां से लाए, नाना प्रकार की बात करेगा। और अगर उसे प्यास लगी है तो ये पूछता नहीं है। ठीक इसी प्रकार से धन को भी दान करने का महत्व कहाँ है, हमें कहाँ करना चाहिए, ये भी इस प्रसंग से धर्मराज युधिष्ठिर को यही बात बता रहे हैं। राजन, अगर हमने उस धन का उपयोग नहीं किया तो तीसरी गति विनाश। कहोगे महाराज विनाश का कारण? विनाश का कारण वो सब कुछ ठीक ठाक रहेगा, आकस्मिक अचानक ऐसा छापा पड़ जाता है कि एक ही रात में, एक ही घंटे में सब कुछ देखते देखते नजर के सामने से लूट जाता है, सब कुछ देखते देखते। इसलिए धन को पाने के बाद अगर आपने उसका सदुपयोग नहीं किया तो वो जाएगा तो जरूर, आप बचा नहीं पाओगे। आप सोचो कि हम बचा लें उसे, लेकिन वो बचने वाला नहीं, जाना है उसको। पर अगर आप अपने हाथ से खर्च करोगे, अपने कारण धर्म में लगाओगे, तो उससे कहा महाराज। और इस शरीर की भी गति को धर्मराज को बताया। अरे धर्मराज, शरीर की भी गति है क्या? तन पवित्र सेवा किए धन पवित्र कर दान, मन पवित्र हरि भजन सो होत त्रिविधि कल्याण। महाराज, तन पवित्र सेवा की, तन की पवित्रता चाहते हो ना, तो क्या करो? तन पवित्र सेवा किए, तन पवित्र सेवा किए। तन की पवित्रता चाहते हो महाराज, तन की पवित्रता से इन हाथों से सुंदर सेवा करो। सेवा का मतलब किसी को, चाहे मंदिर की हो, चाहे हमारे जप की हो, भजन भगवान के मंदिर, कोई भी
और कहा तन पवित्र, तन की पवित्रता। फिर इसके बाद धन पवित्र कर दान, अगर धन की पवित्रता चाहते हो तो दान करो। फिर कहा महाराज मन पवित्र हरि भजन सो हो त्रिविध कल्याण। तन की पवित्रता सेवा करने से, दाने न पाने न तु कंकणेन विभाति काय करुणा परायण। हाथ की शोभा दान करने से, कंगन से, आभूषण से, और धन पवित्र कर दान, धन की पवित्रता दान करने से। मन पवित्र हरि भजन सो होत त्रिविधि कल्याण। और अगर मन की पवित्रता चाहते हो, मन की पवित्रता भजन करने से है। अगर आप मन को पवित्र रखना चाहते हो तो भगवान का भजन करो। कहा महाराज हम दिन रात कार्यों में व्यस्त रहते, कैसे भगवान का भजन करें? आप गाड़ी में बैठे हो, आप दुकान में बैठे हो, आप किचन में बैठे हो, आप रोटी का कार्य कर रहे हो, आप फुलके बना रहे हो, चकले पे रोटी पड़ी है, तावे पे रोटी पड़ी है, आप रोटी बनाते जाओ और ठाकुर जी के नामों का अरे महाराज भजन तो गाने में बड़ा मेहनत लगता है, कुछ मत करो, इतनी बात मन में। सीताराम जय सीताराम, इस प्रकार से भगवान का भजन आप जिस परिस्थिति में हो, जिस उसके ईश्वर करेगा। धर्मराज कहा महाराज अगर तुम्हारे राज्य में किसी अबला स्त्री की इलाज जाए, स्त्री धर्मान भगवत धर्मान समान सत्यास योग, ये बात धर्मराज युधिष्ठिर को कह ही रही थी भीष्म पितामह कि अगर तुम्हारे राज्य में किसी अबला स्त्री की इलाज जाए तो डट करके मुकाबला करना। ज्यों ये बात कहा, सामने खड़ी द्रौपदी हंस पड़ी और हंसते हुए, भला भीष्म पितामह के सामने किसी की सामर्थ्य हंसने की है क्या? द्रौपदी को हंसी आ गया। भीष्म पितामह ने पूछा द्रौपदी तुम्हें हंसी किस बात की आई? पितामह क्षमा करिए, मेरे हंसने का कोई कारण नहीं, कोई प्रयोजन नहीं देवी। इस बात की उत्कंठा को लेकर मैं मरना नहीं चाहता, ये बात तो तुम्हें बताना पड़ेगा, तुम्हें हंसी किस बात की आई? द्रौपदी ने कहा पितामह अभी भी आपने धर्मराज से कहा, धर्मराज अगर तुम्हारे राज्य में किसी अबला स्त्री की इलाज जाएगी तो डट करके मुकाबला। ये बात मैं आपसे पूछना चाहती हूँ। जिस समय दुष्ट दुशासन मुझे खींच करके ले गया और मुझे निर्वस्त्र करना चाह रहा था, सबसे पहले मैंने ये बात आपसे ही कहा था। क्या उस समय स्त्रियों का धर्म नहीं था क्या? या उस समय स्त्रियों का धर्म था तो आपने? ये बात मैं आपसे पूछना चाहती हूँ। भीष्म पितामह के लिए सुचल हो गई, झरझरा से गिरने लगे। भीष्म पितामह ने कहा द्रौपदी तुम ठीक करती हो, किंतु द्रौपदी मैं उस समय तुम्हारी सहायता करने में असमर्थ रहा, उस समय कुछ कर न सका और आज मैं बाणों की सैया में पड़ा। मेरे शरीर की एक एक बूंद रक्त निकल चुकी है, मेरे शरीर में एक बूंद रक्त बचा नहीं है। उस समय में तुम्हारी बात सहायता क्यों न कर सका, इसको भी तो सुनो। उस समय यह ने इसलिए नहीं किया, मैं दुष्ट दुर्योधन के दूषित अन्न को खाया था,
जैसा खावे अन्न वैसा होवे मन, जैसे पीवे पानी वैसे बोले बाण। लेकिन आज मेरी बुद्धि नित्य शुद्ध मुक्त हो चुकी है, आज मैं पवित्र हो चुका हूँ। उस दुर्योधन के दूषित अन्न को खाया हुआ जो मेरा रक्त था वो सब कुछ निकल चुका है, अब एक भी बूंद उसका रक्त बचा नहीं, पवित्र हो चुका है। इसलिए आज ये बात कह रहा हूं। और दूसरी बात, द्रौपदी, उस समय स्त्रियों का धर्म भी था और उस समय मैं भी था, लेकिन मेरे सहायता न करने का एकमात्र यही कारण था। आज मेरी बुद्धि नित्य शुद्ध मुक्त पवित्र हो चुकी है। द्रौपदी जैसे ये बात भीष्म पितामह के सामने रखा, भीष्म पितामह शाम की मुद्रा में द्रौपदी अपनी अलग अलग बातों को रख दी। पितामह, धर्मराज, भीष्म पितामह के सामने द्रौपदी खड़ी चुपचाप और अपनी बात पितामह, आपसे मेरा एक ही कहना है। सबसे पहले द्रौपदी पितामह के पास आई, फिर परिजनों के पास आई, लेकिन कोई एक बार भी देखा नहीं और दुशासन खींचता जा रहा है। 10,000 हाथी की ताकत उसकी एक बाजू में। द्रौपदी के मन में बड़ी पीड़ा, केशव अब इस दुनिया में मेरा कोई रहा नहीं। और द्रौपदी ने क्या किया, जिन बाजुओं से साड़ी को पकड़ा था उन बाजुओं को छोड़ करके हाथ उठा के जब व्यक्ति एक सरोवर में जलाशय में डूबता है, सरोवर में डूबने वाले व्यक्ति को आपने देखा होगा, जो सरोवर में जलाशय में डूबता है तो सबसे पहले अपने हाथ को उठाता है। आज द्रौपदी इस भवसागर में डूब रही है और गोविंद की तरफ इशारा करके, केशव अब ये जीवन भवसागर में बही जा तो है। केशव अब इस भवसागर में मैं डूबती जा रही हूं, बही जा रही हूं। अब इसका तो एक ही आप ही एक सहारा, दूसरा कुछ नहीं। आज तुम द्रौपदी ने दोनों हाथ उठा करके गोविंद की तरफ इशारा करते कहा, केशव आपसे एक में ले रही क्या? बड़े कंठ स्वर में द्रौपदी ने कहा, हे केशव, और एक संबंध है, रिश्ता है। द्रौपदी ने उस रिश्ते को बड़े प्रकार का, बड़े विश्वास के साथ कहा, अरे भैया, भौजी के गोद में हुई है तब, भौजी के गोद में हुई है तब, विश्वास हमें हरि नाही भूले हैं। नारे नदी बन डाकत रे, नारे नदी बन डाकत रे, बन के हिरना बिरना चली है। अगर मेरे भाई भाभी की गोद में बैठे होंगे, प्रेम की वार्ताएं होती होंगी, लेकिन मेरी आवाज को सुनेंगे तो कैसे? नार नदी बन डाकत रे, बन के हिरना हिरना चली है। जैसे सिंह की आवाज कोई हिरणी सुनती है और वो छलांग लगा जाता है, ठीक इसी प्रकार से मेरी आवाज को मेरे भाई सुनेंगे, भले भाभी की गोद में क्यों न पड़े, क्यों न बैठे हों, लेकिन मेरी आवाज को सुनते हो कैसे आएंगे? मेरा विश्वास कहता है कि नारे नदी बन डाकत रे, बन के हिरना बिरना चलिए हैं। खींच दुशासन जोर लगाए, तेरे हमारे जो वे सुनी पई हैं। अगर मेरी आवाज को वो सुनेंगे,
दुशासन खींचता जा रहा है। भौजी के गोद में हुई है तब विश्वास हमें हरि नाही भूले। मुझे विश्वास है वो भूलने वाले नहीं है। और कन्हैया के कानों में जैसे आवाज सुनाई पड़ी, उन्होंने तुरंत कहा, अरे बहन सुनो, लाजत तोरी बियाज मेरा खब, लाजत तोरी बियाज मेरा खब, मोर तुम्हार पड़ा का पड़ा। अरे बहन, लाज तो तेरी फिर कभी ब्याज में फिर कभी दूंगा, अभी तो तुम्हें मूड ही देना हमारा बात है। और इतना कन्हैया ने क्या किया, और रुक्मिणी ने एक और बात कह दिया, द्रौपदी ने कहा, केशव अरे बहन सुनो ना, अभी आपका जो है मेरे पास पहले का ही कर्ज बाकी है, और उसी को पहले तो उसी को देना पड़ेगा। और द्रौपदी ने एक और बात कह दिया, अरे भैया सुनो, अगर आज आप नहीं आओगे ना तो फिर जब आप माघ में आओगे ना, फिर द्रौपदी ने क्या कहा, भैया माघ में खिचड़ी अइब, माघ में खिचड़ी अइब, गठरी सरी जाए पे खोल बनाई, तू बहिनी बहिनी कहिब, तू बहिनी बहिनी कहिब, फिर नाता तुमसे जोर बनाई। आप बार बार अरे बहन पीछे पीछे दौड़ के आवाज लगाओगे, लेकिन ये नाता, ये रिश्ता फिर जुड़ने वाला नहीं है, बस यही से समाप्त कर दूंगा। लेकिन कन्हैया ने तुरंत क्या किया, निकल आओ परदेसी, निकल आओ परदेसी। द्रौपदी जी कहती है, निकल आओ परदेसी ओ मुरली वाले, निकल आओ परदेसी ओ मुरली वाले, हमें तेरा पर्दा गवारा नहीं है, निकल आओ परदेसी ओ मुरली वाले, निकल आओ परदेसी ओ मुरली वाले, हमें तेरा पर्दा गवारा नहीं है, निकल आओ परदेसी ओ मुरली वाले, निकल आओ परदेसी। तुम्हें हर तरफ नजर ढूंढती है, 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 जो तुम ना आओ तो गुजारा नहीं है, निकल आओ परदेसी ओ मुरली वाले, निकल आओ परदेसी ओ मुरली वाले, हमें तेरा पर्दा गवारा नहीं है, तुम्हें हर तरफ नजर ढूंढती है, तुम्हें हर तरफ नजर ढूंढती है, जो तुम ना आओ गुजारा नहीं है, निकल आओ परदेसी।
भगवान कृष्णलाल की। इस प्रकार से